आज हम आपको बता रहे झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में। आप साइड स्क्रीन में देख रहे हो झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप 5 रुपए का पाउच होता है 8 ml का। 5 रुपए की कफ सिरप होती है। ये उनके लिए होती है जिनको सूखी खांसी है, धसक वाली खांसी, एलर्जी वाली खांसी, पुरानी खांसी, काली खांसी, बच्चों को खांसी हो रही है, बड़े बुजुर्गों को खांसी हो रही है, उसमें आप झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप को आप ले सकते हैं। 5 रुपए का पाउच होता है। लेने का सही तरीका ये है कि एक एक पाउच सुबह शाम नॉर्मल गुनगुने पानी से आप झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप को आप ले सकते हैं।